इन दिनों वायरल का और फ्लू का बहुत ज़्यादा कॉमन सीजन है। ऐसे में बहुत सारे लोग फेस कर रहे हैं। इन दिनों में जो फ्लू है उसमें आपके गले में बहुत पेन है और साथ में ड्राई कफ का प्रॉब्लम बहुत कॉमन देखने को मिल रहा है। साथ में फीवर हो सकता है और बॉडी पेन के साथ में चिल्स का भी प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो ऐसे में आपकी सिंपल सा होम रेमेडी जरूर अपने लिए ट्राई करें, इवन अपने फैमिली के लिए ट्राई करें। इसमें आपको क्या करना है, आपने 1 लीटर पानी उबालना है, उसमें बहुत सारी कम से कम भी 15-20 तुलसी की पत्तियां उबालनी है। साथ में छोटा सा टुकड़ा जो कच्ची हल्दी आती है उसका उबाल लीजिए और आपने ये पानी अपने बच्चों को भी और अपने बड़ों को भी डेली देना है। एटलीस्ट सोते वक्त हम सबको इसका एटलीस्ट 1 कप पानी अपने डेली पीना है। इसके साथ में अगर आपका ड्राई कफ है, कंटिन्यूसली कफ है, तो आप होम्योपैथी की मेडिसिन आती है ब्रोनिया अल्बा, आप 200 पोटेंसी में इसकी 2-2 3-3 बूंदे सुबह शाम जरूर लें। स्वस्थ रहें, अपने परिवार का ख्याल रखें और पोल्यूशन से बचने के लिए मास्क जरूर यूज करें।